ओय उडगो उडगो आमुय आमुय जा आमुय ओय के काम छू बता गणेशा गणेशा कहाँ बेटे काम से बता क्या काम छू चला माते के काम बतलो काम छे ते कहते खास आ रहा है वही नहीं तो खास आ रहा तो दिखा के लिए नहीं जाने डॉक्टर साहब को क्या चला दिखा ले आबू का काम रोजा का है जान बची आगे लगा ले क्या चला वो खास बढ़ दलो हम गरीब है फिर काम करूँ क्या करूँ क्या दिखा ले भैंस की आँख पहले की चाहिए वही पहन दे यार डॉक्टर पास जाओ पहले के जाओ ना दे दे खा पहले दे दे मैं चल डॉक्टर का दिखा जानो का तो कौन सा जाओ चला भैंस के है पैसा है ना लेकिन ते बाजू इधर से मेरे को 150 रुपए जहे वो काम पर गई मेरे को 150 रुपए दी गई का फिर चप्पल टूटे छे और उनको था बहुत ही चप्पल है उमर पर जो बंधारी में बटुअम वो तो ले और जा भाई डॉक्टर साहब के जतू खर्चा लो इतनी जानी बाजू जो ला लो उती जा भैंस की आँख के जंजाल में फंस गई ओ यह खासा चक्कर में थी आज मैं फंस गया डॉक्टर पास जानू डॉक्टर एकदम हाथ सोई बड़ा दिसो पहली बार आते सोई बढ़ाएंगे ही भैंसों को सोई ले बहुत बड़ा दिलो नहीं जानो इस गाय दी मामूला में खासों का है शरीर का है जान से नहीं होगा अब क्या को मैं समझ में नहीं आया मुझे मेरा दिमाग खराब होगा भैंस की आँख क्या को मैं समझ में नहीं आया चलो नहीं जानो डॉक्टर पास तो देखो डॉक्टर साहब नमस्कार नमस्कार भतेरा जो डॉक्टर साहब और गणेश इथे भी के चार से आ भतेरा तू तो अपना आदमी है। अरे गणेशा के काम छू बता के काम अच्छा आज बहुत दिनों बाद आम छे घर में सब ठीक ठाक यही बाजू सब कुशल मंगल। डॉक्टर साहब मगर खास हो 3 हफ्ते बाद ज़्यादा खास हो खास ठिकाना हुआ है मैं घर पर ना जतु से लाशों हाथों सब कोट काटो सब खाए है जतु घर इलाज सब करे है लेकिन जो मैं खांसू ठिकाना हुआ यह लीची मैं तंपाया रू देख जो है मैं तबियत के लिए ये तो खास केला हम ऐसे ठीक हो देख जो है गणेशा हाँ मैं ये बात कहूँ ठीक है टेस्ट कराना पड़ो बिना टेस्ट तेरे पता नहीं चलो जान के दिक्कत छू के नहीं छू तो टेस्ट कर लो तब पता चलो। गणेशा तेरे मेरे टेस्ट कर है टेस्ट में यह हमसे बहुत ज़्यादा दिक्कत छू तो टाइम पर अच्छी तो ज़्यादा खर्च नहीं अच्छी टाइम पे इलाज हो जाची अब खर्च है वो ज़्यादा और टाइम इलाज में लागल टाइम ऐश का आप इस बाजू को भेजे उन्हें देखा बात करो उनको बतल के दिक्कत छू ठीक से ना तू घर जा तो नाना है तेरे क्या बताना। डॉक्टर साहब ज़्यादा दिक्कत तो नहीं मैं ठीक है जल्द ये बता मैं ठीक है जल्द मेरी दादी गरीब है मैं कदवे ले ली तो मैं गणेश बजा उनको दिक्कत है कि गणेश के कामक जाए और एक बाद में मुसीबत आई बन जाए डॉक्टर साहब मैं ठीक है चलने। हाँ गणेश तो ठीक है चाल है लेकिन इनमें थोड़ा टाइम लागल खर्च बहुत छू तेज बाजी देगा बात करो उनको बतुल के दिक्कत छू वैसा पर इलाज हलो तू घर जा तू रोना ते ठीक है चाल तू को बाना दुख दुख तकलीफ चलते रहेंगे जीवन जीवन है जिंदगी भर है को बाना हैदल या हैदल बस थोड़ा खर्च से दिक्कत है। दोस्तों दगड़ियों यह मेरा पहल वीडियो छू एक लाइक और सब्सक्राइब कर दिया और एक और घंटी बटन के बजा दिया और लाल बटन के दबा दिया और हमका सहयोग दिया। यह गणेश भागवन गणेश को बीमार भागवन छू ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करिए और भाग भी देखने लीजिए नेक्स्ट वीडियो इंतज़ार करिए बोले जल्दी आगे तुम लोगों को पहुंच जाए। धन्यवाद।